أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ صدق اللہ العلی العظیم. تو یہ قرآن کی آیت سورہ بقرہ کی آیت نمبر 48 کہ جو بنی اسرائیل سے مخاطب ہے اور اس آیت میں در حقیقت شفاعت کی کا انکار کیا گیا ہے شفاعت کا انکار کیا گیا ہے اور بحسب ظاہر مطلق شفاعت کا انکار کیا گیا ہے, لیکن در حقیقت یہ ایک جو کنسیپٹ جاہلیت کے دور کا ایک کنسیپٹ جو تھا اس کو ڈینائی کرنا ہے, اس کا انکار کرنا ہے, اور قرآن کی آیت اس کی طرف نازل ہے. اور یہاں پر علامہ طباطبائی علیہ رحمہ نے سعیہ مشکورہ ایک عمدہ جمعوری اور ایک عمدہ جمع کیا ہے کہ قرآن کی یہ آیت جو ظاہری طور پر شفاعت کا انکار کرتی ہے اور اس کو کہتے ہیں تفسیر قرآن بالقرآن. میں نے گزشتہ گفتگو میں تفصیل سے اس موضوع پر گفتگو کی تھی کہ تفسیر قرآن بالقرآن کسے کہتے ہیں. تفسیر قرآن بالقرآن کیا آج آپ جو گفتگو ملاحظہ فرمائیں گے اس میں یہ بات جو ہے وہ واضح ہو جائے گی کہ کس طرح تفسیر قرآن بالقرآن کیا جاتا ہے. میں آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ بعض اوقات ہمارے یہاں جو قرآن کے ذریعے قرآن کی تفسیر کی جا رہی ہوتی ہے وہ قرآن کی تفسیر نہیں ہوتی ہے بلکہ صرف سملر الفاظ, ایک جیسے الفاظ یا ایک لفظ کسی ایک خاص معنی میں کہیں پر استعمال ہوا تو ہم تمام تفاسیر میں تمام قرآن کی آیت میں وہ معنی کرتے ہیں, یہ درست نہیں ہے. یہ انشاءاللہ مزید شاید آگے بات واضح ہو. علامہ طباطبائی یہاں پر ایک نقطہ فرماتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ قدیم امتوں میں یہ ایک کنسیپٹ تھا کہ جو نظام آخرت ہے وہ نظام دنیا کی طرح ہے, اور جس طرح کاز اینڈ افیکٹ, سبب مسبب, تاثیر تاثر, یہ تینوں ایک ہی لیے ایک ہی معنی کے لیے استعمال ہوتے ہیں, سبب مسبب, کاز اور افیکٹ, کاز اور افیکٹ, سبب مسبب, تاثیر و تاثر. جس طرح مادی دنیا میں دنیاوی نظام میں یہ نظام ہے, اس طرح ان کے یہ کنسیپٹ کے آخرت میں بھی اسی طریقے سے کہ جس طرح دنیا میں انسان اپنے جرائم, اپنے گناہ, اپنے
जिनायत, अपनी माफियत, अपनी गलतियों को किसी तरीके से उसको रिश्वत देकर और किसी तरीके से किसी भी सिफारिश और सोर्स के ज़रिए से जो है वो इंसान दुनियावी ज़िंदगी में अपने ऊपर आने वाली सज़ा को रिश्वत देकर टाल देता है। तो ये ज़माने कदीम में जाहिलियत के दौर में ये एक कंसेप्ट के बुतों के सामने कुर्बानियाँ देना, बुतों के सामने हदिया पेश करना अपनी हाजत की बरावरदगी के लिए, बुतों को शफी करार देना, फिदिया देना, कुर्बानी देना। कहते हैं कि यहाँ तक के कहते हैं कि जाहिलियत के दौर में मुर्दों के साथ जेवर आलात, जेवर ज्वेलरी भी दफनाया करते थे, या जिंदगी के दुनिया के दूसरे चीज़ों को भी दफनाया करते थे, या उनके साथ उनको असलाह भी दिया करते थे ताकि वो उस आलम में अपना दिफा कर सके। हत्ता बाज़ औक़ात अल्लामा फरमाते हैं बल्कि बाज़ औक़ात जो है वो एक कनीज को भी साथ दफना दिया करते थे ताकि उसके मुनीस और हमदम रहे। ये कदीम ज़माने में इस किस्म की एक एक कंसेप्ट था, और बुतों के सामने कुर्बानियाँ देना और बुतों के सामने हदाया देना ताकि ये हमारी शफात करें, हमारी हाजत की बरावरदगी हो। तो ये कंसेप्ट जो है वो एक कदीम ज़माने में मौजूद था। अब यहाँ पर जो है वो क़ुरान ने आकर जो है वो इन तमाम बातिल एतकादात को दूर किया, ये झूठे और झूठे अकवाल और बेबुनियाद नज़रिया, क़ुरान ने इसको इनकार किया, इसको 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 कंडेम किया, और कयामत के लिए खुदावंद मुताल ने सिर्फ अपनी ताकत और कुदरत को बयान किया। अब यहाँ पर मैं आपकी खिदमत में कुछ कुरान की आयात की तरफ इशारा करता हूँ। सूरह इन्फितार आयत नंबर 19 में कुरान कहता है वल अमरो यौम इज़न लिल्लाह, यानी कयामत का वो दिन होगा कि जहां पर अम्र सिर्फ और सिर्फ खुदा का होगा। ये कुरान इसी नुक्ते की तरफ इशारा कर रहा है कि किसी की कोई सिफारिश, किसी का कोई इख्तियार नहीं चलेगा। या सूरह बकरा की आयत नंबर 166 वराउल अजाब व तकत्तअत बिहिमुल अस्बाब, जब वो अजाब को देखेंगे तो जाहिरी तमाम अस्बाब उनके लिए मुनक़ते हो जाएंगे, कोई उनका मददगार नहीं होगा, कोई किसी की पनाह में वो नहीं जा सकते हैं। या सूरह अनआम की आयत नंबर 96 वलकद जिअतुमूना फुरादा, तवज्जो करें ये आयत, वलकद जिअतुमूना फुरादा, तुम हमारे पास तन्हा आओगे, कमा खलकनाकुम अव्वल मर्रा, जिस तरह तुम पहली मर्तबा जब खल्क हुए थे तो किस तरह तन्हा थे, तन्हा इस दुनिया में आए हो, जब इस दुनिया से पलट कर जाओगे तो तन्हा होंगे। व तरक तुम मा खवलनाकुम वरा ज़ुहूरकुम, और तमाम वो चीज़ें कि जो जो है वो हमने तुम्हें दी है वो सब कुछ तुम दुनिया में छोड़ कर आओगे। व मा नरा माकुम शफाअकुम, तवज्जो करें ये आयत सूरह अनाम की आयत नंबर 96 व मा नरा माकुम शफाअकुम, तुम अपने हमरा किसी को शफी नहीं पाओगे। वमा नरा, हम नहीं देखते हैं, माकुम तुम्हारे साथ, शफाअकुम तुम्हारे कोई शफी आएंगे, शफात करने वाले आएंगे, और तुम्हारी जो कि वो आकर जो है वो शफात करेंगे। यहाँ पर मैं एक सेकंड के लिए
बल्कि पहले मैं आयत को तर्जुमों को पूरा कर दूं, फिर एक नुक्ता की खदमत में अर्ज करना जरूरी है जो मैंने पहले भी इशारतन एक बात कही थी, यहां पर थोड़ी सी तफसील के साथ मुमकिन आपकी खदमत में बयान करूं। बस ये आयत देखें, सूरह अनाम की आयत नंबर 94, वमा नरा माकुम शफाअकुम, कि हम नहीं देखते तो तुम्हारे साथ कोई शफी होगा, अल्लज़ीना ज़अमतुम, कि जिनके बारे में तुम गुमान करते हो, अन्नकुम फीहिम शुरका, कि वो तुम्हारे जो कोई इसमें शुरक, वो तुम शव तुम्हारे लिए शरीक होंगे, लकद तकत्ता बैनकुम वज़ल्ला अनकुम मा कुंतुम तज़अमून, और जो है वो तुम्हारा इर्तिबात उनसे, तुम्हारा कनेक्शन उनसे मुनक़ति हो चुका है, टूट चुका है, और अब जो है वो जो तुम गुमान करते हो उसमें तुम गुमराह हो। देखें, जो तुम गुमान करते हो, क्या गुमान करते थे ये लोग, के मसलन हमारा हमारे शफी होंगे, ये बुत हमारी शफात करेंगे, ये कुरान कहता है वज़ल्ला अनकुम मा कुंतुम तज़अमून, कि जो तुम गुमान किया करते थे ये सब, इसमें तुम मुनहरिफ थे। खुब तवज्जो फरमाए। ये यहां पर एक नुक्ता आपकी खिदमत में अर्ज करूं, मैंने पहले भी ये बात अर्ज की थी, देखिए कुरान मैंने बाज अफराद से यानी मुशाहिदा किया, ये मुशाहिदे की बिना पर बात कर रहा हूं, इंशाल्लाह गलत मुशाहिदा होगा और मुमकिन है गलत हो और इंशाल्लाह गलत होगा, कि बाज औकात इंसान जब कुरान का खुद मुताला करता है बगैर किसी आलिम के, बगैर किसी रहनुमा के, और बाज औकात तो हत्ता हमने तफसीर बयान करने वाले जो जाहिरी तफसीर बयान करते हैं उनमें भी ये खराबी देखी है, कि वो कुरान को जब पढ़ते हैं तो अहले बैत से दूर नजर आते हैं, अहले बैत से दूर नजर आते हैं। देखें, अब इंसान इस आयत को पढ़े तो बगैर ऐसा लगता है कि जैसे अब अहले बैत भी हमारे चाराजुई के लिए जो है वो कब्र में और कयामत के दिन नहीं होंगे, सही ना, और फिर नतीजा भी ये निकालते हैं कि वो रिवायात की जो रिवायात आई है वो कुरान की इन आयात से टकराती है, और अहले बैत खुद बयान करते कि जो हमारा कलाम कुरान से टकरा उसको छोड़ दो, तो अब हम उन रिवायतों से भी तमस्सुक नहीं कर सकते हैं, ये बात दुरुस्त नहीं है। कुरान को अव्वलन टकराना किसे कहते हैं, इंशाल्लाह इसको भी आपकी खिदमत में कभी इंशाल्लाह तफसील के साथ बयान करेंगे, टकराना किसे कहते हैं, कि कलाम इमाम, अव्वलन तो कलाम इमाम का टकराना किसी कुरान की आयत के साथ, ये किस तरह पॉसिबल है, कैसे पॉसिबल है, किस तरह मुमकिन है कि आयमाए अथहर मुस्लिम का कलाम कुरान के साथ टकराए, जबकि ये तवज्जो करें रसूल की हदीस सुन्नी शिया कबूल करते कि लई अफ्तरे का हत्या यरदा के, कुरान और अहले बैत के दरमियान जुदाई नहीं हो सकती है। जुदाई नहीं हो सकती का मतलब ये नहीं कि अहले बैत के जेब में हमेशा कुरान हुआ करता था, बल्कि जुदाई नहीं हो सकती से मुराद वो जो कहते हैं वो कुरान से बयान करते हैं, तिबियान लिकुल्ले शैइन, कुरान में हर चीज बयान शुदा है, कि जिसको अहले बैत अथार मुसलम की कोई नहीं समझ सकता है। लिहाजा एक चीज जिसका हमने कसरत के साथ मुशाहिदा किया कि खाली कुरान पढ़ने वाले जब अहले बैत अथार मुसलम की मारिफत और अहले बैत अथार मुसलम के उलूम और आयात मुहकमात और मुतशाबे और आयात के बातिन को जब वो नहीं समझते हैं, अब अन गरज या बगैर गरज, आया कोई उनकी कोई खास खास गरज है गुमराह करने की या गुमराह करने की कोई गरज नहीं, मेरे उससे कोई सरोकार नहीं, लेकिन कसरत के साथ ये बात देखिए कि वो वहाबियों वाली गुफ्तगू करते हैं, वहाबियों वाली गुफ्तगू करते हैं, वहाबियत वाली गुफ्तगू करते हैं, इन आयात को देखते हैं व तकत बेहिमुल अस्बाब, वाकान अगर इंसान इन आयतों को देखे तो बाहरी आयात ऐसे महसूस होती है कि शायद आयमाए अथारे इस्लाम भी इंसान को आखिरत में और बरज़ख में और कयामत के दिन काम आने वाले नहीं हैं, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, वो कतन ऐसा नहीं है। लिहाजा अगरचे बहुत ही खूबसूरत अंदाज से अभी अल्लामा तबातबाई जो है वो इस शफात के मौजू के ऊपर गुफ्तगू करेंगे जिसके लिए अभी मुकदमा चीनी कर रहे हैं, तो ये बात समझने की बहुत जरूरत है कि इस तरह कुरान आज अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सो को शौक है कुरान की तफसीर पढ़ने का, कुरान समझने का, अगर जो वो समझते बस कुरान का हम तर्जुमा पढ़ लें यही हमने अपनी जिम्मेदारी को पूरा कर लिया, नहीं इस तरह नहीं होता है, इस तरह नहीं हो सकता है। लेकिन अलाहियाल बहरहाल आपकी खिदमत में जो मैं शायद कहना चाह रहा था वो मैं बयान कर सका होगा, तो तवज्जो फरमाए। ये आयतें जो मैंने आपकी खिदमत में बयान की, सूरह इन्फितार की, सूरह बकरा की, सूरह अनआम की, उसके बाद
एक और आयत है खुद ये आयत कि जिस आयत में हम जो वो जिस आयत को हम पढ़ रहे हैं कि कुरान वाजे तौर पर शफाअत का इनकार कर रहा है, पार्टीबाजी का इनकार कर रहा है। कोई आपकी पार्टी में आपकी पार्टी का नहीं है, कोई आपका जो को साथ देने वाला नहीं है। ये आयत बिलखुसूस जो हम सूरह बकरा की आयत नंबर 48 पढ़ रहे हैं, ये अगर इंसान सही तफसीर के बगैर अगर ये आयत पढ़े तो गुमराह हो जाएगा, 100% गुमराह हो जाएगा। और वहां भी इन्हीं आयात के जरिए से, तवज्जो कीजिएगा, वहां भी इन्हीं आयात के जरिए से इनकार करते हैं, शफाअत का इनकार करते हैं। अगरचे अहले सुन्नत के खुद मुफस्सरीन शफात कबूल करते हैं, शफात को कबूल करते हैं, लेकिन बहरहाल अला ये हाल। लेकिन शफात दर हकीकत वो उम्मीद, वो रजा, वो खुदा की तरफ तवज्जो और खुदा की तरफ इंसान को ले जाने वाले नजरिए का नाम है। अला ये हाल, ये आयत की जो हमारी मौलिद बहस गुफ्तगू है, ये शफात को जो वो खाली शफात को डिनाई कर रही है। व तको यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन, कि डरो उस दिन से कि जब कोई नफ्स किसी नफ्स को की जगह जो वो जजा नहीं पाएगा, न वो किसी किस्म की शफात को पाएगा। वला युखज़ु मिन्हा अदलुन, न उनसे कोई फिदिया लिया जाएगा। वला हुम युनसरून, और नहीं जो कि उनकी मदद की जाएगी। खूब, बस ये आयत भी डिनाई करती है, इनकार करती है। इसी तरह एक और आयत सूरह बकरा की आयत नंबर 256, तवज्जो करें, आयत नंबर 256 सूरह बकरा की, यौमुन ला बैउन फी है वला खुल्ला वला शफा। देखें, यौमुन ला बैउन फी है, वो कयामत के दिन जिस दिन कोई खरीदो फरोख नहीं होगी। उस दिन क्या खरीदो फरोख का तस्वुर किया जा सकता है? उस दिन की खरीदो फरोख ये है कि हम पैसों के जरिए से, अपने शफात के जरिए से हम अपने लिए जो कि वो अजाब को टाल सकें, जन्नत को खरीद सकें। कहते हैं वो कयामत का दिन होगा कि कोई खरीदो फरोख नहीं होगी। वला खुल्लतुन, कोई दोस्ती नहीं होगी। वला शफातुन, कोई शफात नहीं होगी। या एक और आयत, या आयत मुलाहिज़ा फरमाए कि सूरह दुखान की आयत नंबर 41, यौम यौम ला युग्नी मौलन अन मौला शैया। सूरह दुखान की आयत नंबर 48, यौमा ला युग्नी मौलन अन मौला शैया, कि वो कयामत का दिन होगा कि कोई दोस्त किसी दोस्त के काम नहीं आएगा, कोई दोस्त किसी दोस्त के काम नहीं आएगा। या एक और आयत सूरह मोमिन की आयत नंबर 33, सूरह मोमिन की आयत नंबर 33 के, यौमा तुवल्लूना मुदबिरीन मालकुम मिनल्लाहि मिन आसिम, कि वो कयाम वो जब अजाब को देखेंगे तो दौड़ेंगे, वो जब अजाब को देखेंगे तो दौड़ेंगे, और उनके लिए कोई खुदा से, उनको खुदा के अजाब से कोई बचाने वाला नहीं होगा। या एक और कुरान की आयत देखें कि ये थी सूरह मोमिन की आयत नंबर 33, सूरह साफात की आयत नंबर 26, मालकुम ला तनासरौना बल हुमुल यौमा मुस्तस्लिमून, के खुदा इस कुरान में कयामत के दिन ये एक तंज कर रहा है काफिरों से, मालकुम ला तनासरून, क्यों तुम्हारे लिए कोई नुसरत करने वाला नहीं है, कोई तुम्हारी मदद करने वाला नहीं है। बल हुमुल यौमा मुस्तस्लिमून, बल्कि कयामत का वो दिन है कि सब तस्लीम, सरे तस्लीम खम किए हुए होंगे। ये थी सूरह साफात की आयत नंबर 26। फिर सूरह यूनुस की आयत नंबर 18, सूरह यूनुस की आयत नंबर 18, वह याबुदूना, तवज्जो करें, उसी कंसेप्ट को जिसको अल्लाह तबारक ने बयान किया, डिनाई करती है, इनकार करती है कुरान की आयत। वह याबुदूना मिन दूनिल्लाहि मा ला यज़ुर्रुहुम वला यन्फ़ुहुम, वो उन बुतों की परस्तिश करते हैं कि जो न उनको कोई नुकसान पहुंचाते हैं न कोई फायदा पहुंचाएंगे। वो यकुल ना हाउला शफाऊना, और वो लोग कहते थे कि ये हमारी खुदा से शफात करेंगे, ये खुदा से हमारी शफात करेंगे।
ये सूरह यूनुस की आयत नंबर 18, यह सूरह मोमिन की आयत नंबर 18, वमा लिज़ालिमीन मिन हमीम वला शफीइन युता, के उस दिन कया जालिमीन के लिए कोई जो वो कोई हिमायत करने वाला नहीं होगा, कोई दोस्त नहीं होगा और ना कोई शफी होगा। बस तवज्जो फरमाए आपने कि ये कसरत के साथ आयात कुरानी बयान करती है, क्या बयान करती है कि वो कयामत का दिन होगा कि जब इंसान तन्हा होगा, न किसी की न कोई शफात करने वाला है, न उनकी कोई मदद करने वाला है, न कोई बै है, न कोई दोस्ती काम आएगी, न शफात काम आएगी, न जो वो न किसी कोई जो को नुसरत करने वाला है, मदद करने वाला है। ये जो वो कुरान की आयात का एक सिलसिला था जो आपने मुलाहिजा फरमाया। उसके बाद अल्लामा तबातबाई अब उन आयात को बयान करते हैं कि जहां पर एक कंसेप्ट शफात का बयान होता है। इब्तदाई तौर पर जो तीन आयतें हैं जिसको बयान करते हैं कि जिसमें खुदा के लिए यानी खुदा शफी है, शफात खुदा के लिए मखसूस है। ये भी आयात अगर बगैर सही तफसीर के अगर पढ़ी जाए तो इंसान गुमराह हो जाएगा। खूब, खूबी आयत देखें, सूरह सजदा की आयत नंबर 4, सूरह सजदा की आयत नंबर 4, अल्लाहु अल्लज़ी खलक़ समावाती वल अर्ज़ वमा बैनहुमा फ़ी सित्तति अय्यामिन, वो अल्लाह की जिसने जमीन और आसमान को खल किया और जमीन और आसमान के दरमियान की चीजों को खल किया 6 दिनों में। ये अपने मकाम पर आयत पढ़ेंगे सूरह सजदा की, वहां पर इसकी वजाहत आएगी। सुमस्तवा अल अर्शे, और उसके बाद जो वो खुदा जो वो अर्श पर मुसल्लत हुआ। मा लकुम मिन दूनिही मिन वलीयिन वला शफीई, ये देखिए सूरह सजदा की आयत नंबर 4, कि मा लकुम मिन दूनिही, तुम्हारे लिए खुदा के अलावा कोई न सरपरस्त है न कोई शफी है। वली यानी सरपरस्त, न कोई शफी है न कोई वली है। ये आयत बयान करती कि शफात जो वो सिर्फ वो खुदा के लिए है। या एक और आयत सूरह अनआम की आयत नंबर 51, कि जिसमें क्या बयान हो रहा है, लई सलाहु मिन दूने ही, खुदा के अलावा वली और शफी नहीं है, खुदा के अलावा जो कोई वली और शफी नहीं है। या एक और कुरान की आयत सूरह जुमर की आयत नंबर 44, के कुलिल्लाही शफ़ात जमीया, कुलिल्लाही शफ़ात जमीया, सिर्फ और सिर्फ, तवज्जो करें ये नुकता, तवज्जो करें, सिर्फ और सिर्फ खुदा के लिए शफ़ात है, खुदा के लिए शफ़ात है। फिर उसके बाद एक और आयत सूरह बकरा की आयत नंबर 255, यहां से तवज्जो करें। यहां तक जो आयात थी, तीन आयतें हमने तकरीबन पढ़ी, 1, 2, 3, ये तीन आयतों में तवज्जो कीजिएगा, ये तीन आयतों में खुदा के लिए शफात बयान की गई, सही ना, ये तीन आयतों में खुदा के लिए शफात बयान की गई। अब जो आयतें आ रही हैं इसमें दूसरी शफातों का तस्किरा हो रहा है। देखिए आपने पहले जो अल्लामा तबातबाई ने कुरान की आयात तकरीबन हमने आपके सामने 10-12 आयात बयान की जिसमें हर किस्म की शफात का इनकार किया, उसके बाद तीन कुरान की आयात बयान हुई जिसमें शफात सिर्फ और सिर्फ खुदा के लिए मखसूस करार दिया। अब उसके बाद मजीद आयात बयान हो रही है कि जहां पर शफात जो है वो कंडीशनल बयान की जा रही है। एक सेकंड इजाजत दें। हो अब यहां से जो है वो अभी तक तीन आयात बयान की, तीन कुरान की आयात बयान की कि जिसमें शफा सिर्फ खुदा के साथ मखसूस थी, सिर्फ खुदा के साथ मखसूस थी। अब यहां से अल्लामा तबातबाई शफात जो कुरान से इस्तेफादा होती है उससे मुताल्लिक उन आयात को बयान करते हैं कि जो मखसूस अफराद के लिए शफात हैं, और वो मखसूस खसूसियत क्या है,
उसको भी बयान करती है वो आयतें। आयत नंबर आयत है सूरह अंबिया की आयत नंबर 28। वकालू तखजर रहमान वलदा सुबहानहु बल इबादु मुकरमून ला यसबिकूनहु बिल कौल व हुम बि अमरिही यअमलून यालमु मा बैन अयदीहिम व मा खल्फहुम व ला यशफऊन। ये सूरह अंबिया की आयत नंबर 28 के इब्तदाई तौर पर जो वो शुरू में जो आयत थी वो कुफार जो फरिश्तों के बारे में कहते थे खुदावंद मुताल ने फरिश्तों को अपने बेटा करार दिया उसको, उसके बारे में ये आयत है कि कुरान इस अकीदे को मना करता है। उसके बाद कहते हैं कि कुरान कहता है कि वला यशफाऊना और उन लोगों की शफात नहीं होगी इल्ला लिमन इर्तज़ा मगर शफात उनके लिए, शफात वो करेंगे या उनके लिए है कि जिनसे खुदा राजी है। यानी तवज्जो करें, यानी वो फरिश्ते ये फरिश्तों की शफात के बारे में ये आयत बयान कर रही है। ये आयत फरिश्ते शफात करेंगे यानी वो फरिश्ते ला यशफाउना ये फरिश्ते शफात नहीं करेंगे इल्ला मगर ये फरिश्ते शफात करेंगे लिमन इर्तज़ा जो जिनसे खुदा राजी हो। बस इसका मतलब क्या हो गया कि खूब तवज्जो करें यहां पर, ये नुक्ता काबिल तवज्जो नुक्ता है कि शफात जो कुरान का अकीदा बयान हो रहा है शफात उन लोगों के लिए है जिनसे खुदा राजी है। अब खुदा किससे राजी है? देखिए ये बात तो मुसल्लम है कि अगर जो है वो हर लिहाज से पाक व पाकीजा है। यहां पर आपकी खिदमत में नुक्ता बयान करूं कि मोतजिला जो फखर राजी ने नकल किया कि मोतजिला इस बात के कायल है कि सिर्फ नेकोकारों के शफात होगी और शफात का माना होगा कि जन्नत के दर्जात बुलंद होंगे। और ये गलत कंसेप्ट है, खुद रिवायत जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आई है शिया सुन्नी रिवायत है कि अहले कबाइर के लिए मेरी शफात होगी यानी गुनाह कबीरा अंजाम देने वालों के लिए मेरी शफात होगी। तो ये रिवायत सुन्नी शिया किताबों में मौजूद है लेकिन ये मोतज़िला का अकीदा के सिर्फ नेकोकारों की शफात होगी ये बात दुरुस्त नहीं है, ये बात दुरुस्त नहीं है। और मुमकिन है वो इस आयत से तमस्सुक करे कि जिनसे खुदा राजी है, खुदा जिनसे राजी है वो शफात के मोहताज ही नहीं है। रिजवानुल्लाह कुरान तो कहता है कि अल्लाह की रजा जन्नत से ज्यादा अजीम है, अकबर है। अल्लाह की रिजवान, अल्लाह की रजा जन्नत से अकबर है, जन्नत से बड़ी है। यहां पर राजी से मुराद कि खुदा जिनसे राजी है फरिश्ते उनके लिए शफात करेंगे यानी उनके दीन से राजी है, उनके मजमूई अकीदे से राजी है। उनका अकीदा सही और सालिम है लेकिन अमल में उन्होंने खता की मसलन, सही ना। तो ये अब रिवायतों से मैंने कहता हूं कि ये जो है वो हम कुरान से ये इस्तेफादा कर रहे हैं, ये रिवायतों से इस्तेफादा होगा लेकिन इजमाली तौर पर कुरान शफात को बयान कर रही, कुरान बयान कर रहा है वला यशफाउना और ये फरिश्ते शफात नहीं करेंगे इल्ला लिमन इर्तज़ा मगर उन लोगों की शफात करेंगे कि जो जिनसे खुदा राजी है। बस ये आयत आपने मुलाहिज़ा फरमाई। इसी तरह एक और आयत जरा मुलाहिज़ा फरमाई, सूरह ज़ुख़रुफ़ की आयत नंबर 86। सूरह ज़ुख़रुफ़ की आयत नंबर 86, वला यमलिकूना अल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिही अश्शफ़ाअ इल्ला मन शहिदा बिल हक़। यहां पर शफात किनके लिए? के वला यमलिकूना अल्लज़ीना यदऊना मिन दूनी शफा, वो लोग जो खुदा के अलावा पुकारते हैं, यानी यहां पर मुशरिकीन की शफात को डिनाई किया जा रहा है। वो जो खुदा के अलावा जो पुकारते हैं वो शफात के मालिक नहीं है, वो शफात की ताकत नहीं रखते हैं, वो शफात नहीं कर सकते हैं। इल्ला मगर कौन शफात कर सकता है? इल्ला मन शहिदा बिल हक, जो हक के साथ गवाही देने वाले हैं। खूब ये बहुत ही इजमाल जुमला है, बहुत ही मुजमल जुमला है।
जो हक के साथ गवाही देते हैं वो शफात के मालिक हैं। देखिए ऊपर वाली आयत और इस वाली आयत में क्या फर्क है। ऊपर वाली आयत उन लोगों के लिए थी कि जिनकी शफात हो रही है, ये वाली आयत जो सूरह ज़ुख़रुफ़ की जो आयत है ये शफात करने वालों की प्रॉपर्टीज बयान हो रही है, खसूसियत बयान हो रही है कि वो शफात करने वाला कौन होगा। इल्ला मन शहिदा बिल हक़। ऊपर फरिश्ते शफात करेंगे, किनकी शफात करेंगे, जिनसे खुदा राजी है। तो जिनकी शफात होगी उनकी खसूसियत बयान हो रही है। यहां पर शफात देने वाले की खसूसियत बयान हो रही है, इल्ला मन शाहिदा बिल हक के जो हक के साथ गवाही देने वाले हैं। अब हक के साथ गवाही देने वाले हैं उनके पास हक की शफात है। अब ये आयत जाहिर मुजमल है, ये आयत यानी वाकान बगैर रिवायात आले मोहम्मद अली मुसलाम के कुरान कैसे समझा जा सकता है, कैसे समझा जा सकता है। ये आयत कह रही है कि शफात है उन लोगों के पास, शफात है जो हक के साथ गवाही देने वाले हैं। हक के साथ गवाही देने वाले हैं क्या मतलब है इसका, हक के साथ गवाही देने वाले हैं, हक के साथ गवाही देने वाले क्या मतलब। अगर हम सूरह यूनुस की आयत नंबर 35 को अगर इसके साथ मुंजम करें, जाके आप देखिएगा वो आयत बड़ी तफसीली आयत है कि आया उन लोग की इत्तबा करें कि जो हक की तरफ हिदायत देने वाले हैं, या उनकी इत्तबा करें कि जो मोहताज है कि उनकी हक की तरफ हिदायत दी जाए। मुमकिन है उस आयत से भी जो वो इस्तेफादा किया जा सके, लेकिन अला मन शहदा बिल हक ये उनकी प्रॉपर्टी बयान की जा रही है। अब यहां मालूम है, कतअन मालूम है, तवज्जो करें, एक नुक्ता की खिदमत में अर्ज करूं, कोई ये ना कहे कि ये आयत खुदा के लिए मखसूस है, इल्ला मन शहिदा बिल हक ना, ज़ुहूर आयत कतअन ना भी हो, ज़ुहूर आयत ये है कि नहीं, कुछ लोग होंगे जो शफात के मालिक हैं, वो लोग हैं कि जो शहिदा बिल हक हैं, जो हक के साथ गवाही देने वाले हैं। खुब खुदा गवाही ये खुदा की तरफ इशारा नहीं है, खुद वह हम यालमून, ये हम जमा कर सीगा है, खुदा के लिए जमा कर सीगा नहीं होगा इस तरह, वह हम यालमून और वो जानते हैं, है ना। बस ये एक आयत। दूसरी एक और आयत देखें जहां पर शफात की, शफात करने वाली की खसूसियत आई है, सूरह मरियम की आयत नंबर 87, सूरह मरियम की आयत नंबर 87 जिसमें शफात करने वाले की प्रॉपर्टी बयान की जा रही है, शफात करने वाले की खसूसियत बयान की जा रही है। क्या है वो आयत, सूरह मरियम की आयत नंबर 87, सूरह मरियम की आयत नंबर 87। खूब आज हमने कुरान बहुत सारा पढ़ लिया, बहरहाल अगर आप लोग इसको बेअनवाने खाली मजलिस ना सुने, बल्कि कोशिश करें कि जिन आयात को मैंने पढ़ा है उसको थोड़ा सा 5-10-15 मिनट टाइम देकर उन आयात को पढ़ लें तो एक बात वाज़ेतर हो जाएगी और कुरान फहमी के लिए भी अच्छा हो जाएगा। कि सूरह मरियम की आयत नंबर 87 कि ला यमलिकुन शफाअ, कि वो लोग शफात के मालिक नहीं होंगे, इल्ला मगर कौन है शफात के मालिक, इल्ला मन इत्तखज़ इंद रहमान अहदा, कि जो खुदा के नजदीक खुदा के सामने अहद व पैमान रखने वाले हैं। कुरान में अहद व पैमान के बारे में भी आयत आई है, अगर से ये भी इसे भी एक इजमाली जो है वो नतीजा निकाला जाएगा। मसलन अंबिया से खुदा ने अहद व पैमान लिया, सही ना, मोमिनी से अहद व पैमान लिया। बहरहाल ये आयत बयान कर रही है, फिलहाल अभी हम बहुत ज्यादा इसको बयान नहीं कर रहे हैं कि हम इस पर ज्यादा जाके गुफ्तगू करें। पहली आयत में जो मन शहिदा बिल हक़ थे, जो हक के साथ गवाही देने वाले थे, उनके लिए शफात का हक आया, वो शफात के मालिक हैं। दूसरा मन इत्तखज़ इंद रहमान अहदा, कि जो खुदा के नजदीक अहद और पैमान रखने वाले वो शफात के मालिक हैं, वो शफात के मालिक हैं। या ये आयत सूरह ताहा की आयत नंबर 110 कि यौम ला तनफउ शफात, हो वो कयामत का दिन के जिस दिन उनको शफात नफा नहीं देगी,
इल्ला मन अज़िन लहु रहमान, यौम ला तनफाउ शफा, सूरह ताहा की आयत नंबर 110। वो कयामत के दिन कि जिस दिन उनको शफात ला तनफाउ शफा, शफात नफा नहीं देगी, इल्ला मन अज़िन लहु रहमान, मगर उन लोगों को शफात नफा देगी। अब यहां पर जिनकी शफात है उनकी प्रॉपर्टी बयान हो रही है, उनकी खसूसियत बयान हो रही है। इल्ला मन अज़न अल रहमान, मगर जिनके लिए खुदा रहमान का इज्न आ जाए, व रज़िया लहु कौलन। अब ये अपनी तफसीर अपने मकाम पर कि इल्ला मन अज़न अल रहमान शफात करने वालों की खसूसियत है, बहसा बजाय शफात करने वालों की खसूसियत है कि शफात कौन करेगा, जो जिसको खुदा इजाजत दे और खुदा जिसके कौल से राजी हो। इसी तरह सूरह सबा की आयत नंबर 23, ला तनफाउ शफाअत इंदहू इल्ला लिमन अज़िन लहू, शफात उनको खुदा के नजदीक शफात का फायदा हासिल नहीं होगा, इल्ला लिमन, मगर उनके लिए शफात है। सूरह ताहा की आयत नंबर 109 है। अच्छा, मेरे पास 110 लिखी थी, सही है, शुक्रिया। सूरह ताहा की आयत नंबर 109 है। हो, इसके बाद जो आयत है सूरह सबा की आयत नंबर 23, के ला तनफाउ शफा इंदहु इल्ला लिमन अज़िन लहू, के खुदा के नजदीक किसी की शफा फायदा नहीं देगी, इल्ला लिमन अज़िन लहू, मगर जिसको खुदा ने इजाजत दी हो। सूरह नजम की आयत नंबर 20, सूरह नजम 23वां सूरह, आयत नंबर 26, कम मिन मलकिन फिस समावाति ला तुग्नी शफाअतुहुम शैया इल्ला मिन बादि अन याज़ना लहू लिमन यशा व यर्ज़ा, के कितने ऐसे फरिश्ते हैं आसमानों में कि उनकी शफात कोई फायदा नहीं पहुंचाएगी, लेकिन उनकी शफात उस वक्त फायदा पहुंचाएगी, यानी फरिश्ते, आसमान के फरिश्ते शफात करेंगे, जब जिनके लिए खुदा चाहेगा और खुदा जिनसे राजी है। तो ये मुलाहिज़ा फरमाया आपने कि ये तकरीबन शायद 10-15 आयात हमने पढ़ी कि जिन आयतों में खुदा के लिए शफात का बयान आया और जिन आयतों में गैर खुदा का भी शफात का बयान आया इजमाली तौर पर, बस ये तीन किस्म की आयतों को मिलाने के बाद गुफ्तगू की जाएगी कि अगर कुरान अगर जो है वो वसीले का इनकार कर रहा है, अगर कुरान ये कह रहा है कयामत के दिन कोई मददगार नहीं है, कोई वली नहीं है, कोई सरपरस्त नहीं है, कोई मददगार नहीं है, तो ये अलल इतलाक नहीं है, बल्कि दर हकीकत ये कुरान की आयात क्या बयान करना चाहती है, तवज्जो करें, तवज्जो करें, दर हकीकत खुदा क्या बयान करना चाहता है, खुदा ये बयान करना चाहता है कि जिस, देखें एक अकीदा है जो इस दुनिया में भी हमारे लिए है, कि वो अकीदा क्या है, वो अकीदा है तौहीद अफाली का। ये तौहीद अफाली का अकीदा मोहकम और मजबूत करना चाहिए हमें, अगर से इजमाली तौर पर हर मुसलमान का अकीदा है ये तौहीद अफाली का। तौहीद अफाली का अकीदा क्या है, तौहीद अफाली का अकीदा ये कि न दुनिया में न आखिरत में कोई भी मुस्तकिल नहीं है खुदा की जात से, खुदा की जात से कोई भी मुस्तकिल नहीं है। क्या मतलब, यानि दुनिया में भी और आखिरत में भी अम्र सिर्फ और सिर्फ खुदा का है, कुदरत सिर्फ और सिर्फ खुदा की है। हाँ, एक फर्क के साथ, दुनिया में खुदा ने हमें इख्तियार दिया है और दुनिया के बाद हमारे पास कोई इख्तियार नहीं है,
दुनिया के बाद यानी बरजख और कयामत में हमारे पास बाल बराबर कोई इख्तियार नहीं है। दुनिया में है हमारे पास इख्तियार, अपनी मर्जी से अंजाम देते, लेकिन ये खुदा ने अता किया है, ये खुदा ने हमें दिया है। बस तवज्जो फरमाए आपने कि ये जो है वो समझना जरूरी है कि खुदावंद मुताल दर हकीकत कयामत के बारे में ये जो बयान कर रहा है ये इस्तेकलाल को, कि कोई भी खुदा के बगैर मुस्तकिल नहीं है, जिसके पास भी जो कुछ है वो खुदा की वजह से है, खुदा के इज्न से है, खुदा की अता से है, खुदा की मर्जी से है, खुदा की रजा से है, खुदा की अता से, खुदा के देने, खुदा जिसको चाहेगा देगा। ये अहम तरीन अकीदा है, ये तौहीद का अकीदा है, ये तौहीद का अकीदा है। हम जो आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को वसीला बनाते हैं, हम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को वसीला बनाते हैं, ये ऐन तौहीद है, ये ऐन तौहीद है। क्यों? इसलिए कि हमारा अकीदा है कि खुदावंद मुताल ने उन्हें जो खुदा के मुकर्रब बंदे हैं और तकर्रुब में सबसे आला दर्जे पर हैं, तो खुदावंद मुताल ने उनको वो मकाम अता किया है, खुदावंद मुताल ने उनको वो मकाम अता किया है। हम मुस्तकिल इस्तेक़लाल के कायल नहीं हैं। कुरान की ये जितनी भी आयतें हैं ये इस्तेक़लाल को डिनाई करती हैं। तवज्जो करें यहाँ पर, मैं चाहता हूँ कि ये गुफ्तगू जो वो आज इसको ख़त्म कर दूँ, ताकि हमारे जगह फिर गुफ्तगू आगे ना दोबारा तकरार ना करना पड़े। कहते हैं यही अल्लामा तबरानी आगे नुक्ता एक बयान करते हैं कि कहते हैं कि ये कुरान का एक तरीक़ेकार है, कुरान का एक तरीक़ेकार है। क्या तरीक़ेकार है? कि शफात में भी है, इल्म गैब में भी है, हत्ता मौत और हयात देने में भी है, मौत और हयात देने में भी। इल्म गैब के सिलसिले में मिसाल के तौर कुरान की बाज आयतें बयान करती हैं कि इल्म गैब सिर्फ मखसूस है खुदावंद मुताल के लिए। सूरह नमल की आयत नंबर 65, सूरह नमल की आयत नंबर 65, कुल ला यालमु मन फी समावाती वल अर्ज अल गैबा, कह दो कि कोई भी जो जमीन और आसमान में वो गैब को नहीं जानता, खत्म, सबका इनकार हो गया। ला यालमु मन फी समावाती वल अर्ज गैबा। सूरह अनआम की आयत नंबर 59, वइंदहु मफातिहुल गैब ला यालमुहा इल्लाहू, खुदा के पास मफातिहुल गैब, गैब की चाबियां हैं और वो ही फकत इसको जानने वाला है। देखें इन्हेसार, सिर्फ और सिर्फ खुदा जानने वाला है। जब सिर्फ और सिर्फ खुदा जानने वाला है तो अब आप शिया कैसे कहते हैं कि आइमा के पास इल्म गैब है? खूब, लिहाजा ये दो आयतें बिल्कुल शफात के अंदाज से मुतलकन डिनाई करती हैं कि इल्म गैब सिर्फ और सिर्फ खुदा के साथ मखसूस है। ये जो आयत बयान करे कि सिर्फ और सिर्फ खुदा के साथ मखसूस है, यानी इस्तेक़लालन, यानी बगैर किसी के तालीम करदा, बगैर किसी के तालीम के जो जानने वाली हस्ती है गैब को, वो खुदा की जात है। अब देखिए सूरह जिन की आयत नंबर 27, सूरह जिन की आयत नंबर 27, छब्बीसवा सूरह, आलिमुल गैब फला युज़हिरु अला गैबी अहदन, कि वो आलिमुल गैब हैं, इस गैब को जो वो फला युज़हिरु अला गैबी अहदन, वो किसी के लिए गैब को जाहिर नहीं करता है, इल्ला, मगर उनको अता करता है कि मन इरतज़ा मिन रसूलिन, कि अपने भेजो में जिससे वो राजी है उनको गैब अता करता है। देखा आपने कि उनको गैब अता करता है। लिहाजा ये आयत बयान करती है कि कुछ लोग हैं जो गैब रखते हैं, और ये वाजहात में से सब मुसलमात में से कि खूब। अब ये गैब किसे कहते हैं, ये इंशाल्लाह जब हम गैब पर गुफ्तगू करेंगे, गैब की डेफिनेशन क्या है, गैब किसको कहते हैं, ये इंशाल्लाह वहां पर बयान करेंगे। बस ये मुलाहिजा फरमाया आपने कि रिस्क हो, खिलकत हो, हुक्म, बादशाहत, तासीर, ये सारा का सारा अगर कुरान डिनाई करता है तो ये दो किस्म की आयत है। डिनाई करता है तो मुराद क्या है कि इस्तेक़लालन किसी के पास हक के रिस्क देना नहीं है, हक की खिलकत नहीं है, हक के हुक्म देना नहीं है। हुक्म देना, इनिल हुक्म इल्ला लिल्ला, कुरान खुद कह रहा है इनिल हुक्म इल्ला लिल्ला, खुदा के अलावा किसी के पास हुक्म नहीं है,
फिर आए विलायत में आकर के कहे इन नमा वली कुमुल्ला व रसूलु वल्लजी नामनु वल्लजी युकीमुन सला, बस एक तरफ खुदा डिनाई करता है, दूसरी तरफ कहता है हुक्म का जो कि वो विलायत जो कि वो कुछ और लोगों के पास है। इसी तरह रिस्क, मिसाल के तौर पर फरिश्ते बांटते हैं, जबकि आयात बयान करती है कि रिस्क सिर्फ खुदा के हाथ में है, तो इसको किस तरीके से जमा करेंगे, इसको जमा करेंगे इस तरीके से। इसी तरह शफात को कि शफात मुस्तकिलन किसी के पास नहीं है, अगर किसी के पास है हक के शफात तो खुदा की अता करता है, खुदा जो को जिसको अता करता है उनके पास जो वो फकत और फकत शफा हक के शफात है। और उसके बाद एक आयत, बेहतरीन आयत सूरह हूद की आयत नंबर 106 से 108, सूरह हूद की आयत नंबर 106 से 108, कि जिसमें खुदा ये बयान करता है कि खुदा की मर्जी है सिर्फ और सिर्फ। इस इन इन आय ये जो सूरह हूद की आयत नंबर 6, 7 और 8, ये तीन आयतें, इसमें खुदावंद मुताल ये बयान कर रहा है कि जन्नत में जो हमेशा रहने वाले हैं, जहन्नुम में हमेशा रहने वाले हैं, मादामत समावत अर्ज़ो, मगर फिर कहते इल्ला मा शा रब्बुक, मगर जो खुदा चाहे, इन्ना रब्बका फ़ालुन लिमा युरीद, खुदा जो करना चाहता है वो करता है। यानी खुदावंद मुताल ऐसा नहीं कि जन्नत में अगर सबको डाल दिया हमेशा के लिए तो अब हम कहें कि अब तो खुदा भी नहीं निकाल सकता है, तो जो फरमाते हैं यानी खुदा इस आयत में सूरह हूद की आयत नंबर 106 से 108 में ये बयान कर रहा है कि फ़ाल मा यशा सिर्फ खुदा की जात है, फ़ाल मा यशा यानी जो वो चाहता है वो अंजाम देने वाला है, वो सिर्फ खुदा की जात है, खुदा के अलावा कोई नहीं है। जो भी कयामत के दिन जो करेगा वो खुदा के इज्जत से करेगा, खुदा की इजाजत से करेगा। यहां तक जो वो ये कंसेप्ट जो वो अल्हम्दुलिल्लाह जो वो क्लियर हो जाता है। और वाकान अल्लामा तबातबाई ने इसको कहते हैं तफसीर कुरान बिल कुरान, इसको कहते हैं तफसीर कुरान बिल कुरान, कि तफसीर मीजान की खसूसियत है कि तफसीर मीजान जो वो तफसीर कुरान बिल कुरान है, अगर से ज़ाहिर मासूम 14 है, लेकिन बहरहाल ये जो इन्होंने यहाँ पर खिदमत अंजाम दी है बहुत ही उम्दा जमावरी की है, और बिल्कुल बेहतरीन जमावरी की है उन्होंने कि किस तरीके से जो वो शफात की इन आयत से जो एक तवहुम आता कि शफात सिर्फ और सिर्फ शफात कयामत के दिन कोई नहीं करेगा, उसको जो उन्होंने इसको बयान किया कि साईयों को साईहु मशकूरा की खुदावंद मुताल इनकी सही को अपनी बारगाह में कबूल करें। अल्हम्दुलिल्लाह कि उन्होंने एक आसान तरीके से बयान किया। अच्छा, अब हमने ये एक शफात के मौजू को पूरा मुकम्मल तौर पर हमने बयान कर दिया, सही है ना, जो कुरान की आयात से। अगर चाहे अल्लामा तबातबाई ने उसके बाद जो शफात पर गुफ्तगू की है वो फिर कुरान की आयात से हटकर गुफ्तगू है, वो कुरान की आयात से हटकर है, कुरान की आयात से हटकर फिर उन्होंने शफात की गुफ्तगू की है, वो फिर एक काबिल तवज्जो गुफ्तगू है कि वो आया हम उसको एज इट इज कबूल कर सकते हैं या नहीं कर सकते, वो एक अलग बात है। लेकिन ये आयत यहां पर मुकम्मल होती है, लेकिन इस आयत के जो मुफरदात है वो बयान नहीं हुए हैं। इस आयत के इंशाल्लाह जो मुफरदात हैं वो इंशाल्लाह अगली दफा बयान करेंगे कि ये ला युकबलु मिन्हा शफातुन वला युखज़ु मिन्हु अदलुन, इसमें क्या माना ये इंशाल्लाह आने वाली गुफ्तगू में बयान करेंगे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।